सभी बाहर क्या देख रहे हैं? बाहर बहुत बड़ा हाथी आया हुआ, जल्दी आओ उससे देखते हैं। दीदी बाहर हाथी आया है, चलो हम भी देखते हैं। सभी हाथी देखने जा रहे हैं, मुझे भी हाथी देखना है। मम्मा मुझे हाथी देखना है। ठीक है बेटा, ये देखो हाथी। मम्मा ये हाथी नहीं, बाहर हाथी आया हुआ है। मम्मा वो मुझे दिखाओ। चलो दिखाती हूँ। मेरी मम्मा कितनी अच्छी मम्मा है। वो देखो वो रहा हाथी। हाथी कितना बड़ा है, इतना बड़ा हाथी तो आज मैंने पहली बार देखा है। थैंक यू मम्मा, आपने मुझे इतना बड़ा हाथी दिखाया है।